देखिए दोस्तों, यहाँ पे मिस्त्री ने कितना बड़ा खेला किया। आप देख सकते हैं कि ये जो दीवार लगाया है मिस्त्री ने, तो एक जगह भी मिस्त्री ने क्या किया है, ज्वाइंट नहीं किया है। इससे क्या होगा दोस्तों कि इसमें भविष्य में क्रैक्स आएगा दीवार में। इसको करना क्या चाहिए था कि रद्दे को एक एक रद्दे को कबाड़ के इस पे अल्टरनेट ज्वाइंट बनाना चाहिए था। और मिस्त्री ने कितना बड़ा गलती किया है, सीधे ये दीवार सटा के लगाता हुआ चला गया। इससे क्या होगा, इसमें क्रैक आने का संभावना बढ़